झंडू कफ सिरप एक आयुर्वेदिक प्रिपरेशन होती है जो कि 16 प्रकार के आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से मिलकर बनी होती है। झंडू कफ सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को खांसी चल रही है तो वह झंडू कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकता है। झंडू कफ सिरप के पाउच में भी यह उपलब्ध है। यदि आपको सिरप बोतल में नहीं लेना है, आपको रखने में आसानी चाहिए, तो आप झंडू कफ सिरप के पाउच भी ले सकते हैं, जो कि आपको 5 रुपए में एक पाउच देखने को मिलता है। झंडू कफ सिरप को इस्तेमाल इस प्रकार करते हैं। तो झंडू कफ सिरप को आप 5-5 ml सुबह, शाम, दोपहर तीनों टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। थैंक यू।